नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट दोस्त नवीन और आज फिर लेकर आ गया हूं एक नई अनबॉक्सिंग। और इस बार अनबॉक्स करने वाले हैं हम अल्टीमेट न्यूट्रिशन का प्रो स्टार 100% वे, जो इस बार हमने फिर अमेजोन से मंगाया है। आप देख सकते हैं पैकिंग। तो टॉनी भाई, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ब्राइट कमोडिटीज़ इस बार दोबारा की ब्राइट कमोडिटीज़ से हमारा इम्पोर्टर होगा, वरना कार इंटरप्राइजेज होगा तो वो भी चलेगा और एमपीएन होगा तो वो भी चलेगा। ये तीनों ऑफिशियल है। तो उस बार लेट्स सी इस बार क्या पैकेजिंग दी है, किस हिसाब से काम किया है इन्होंने। वैसे एक दिन पहले आ गया, मंडे को डिलीवर होने वाला था, एक संडे को डिलीवर कर दिया इन्होंने। नॉट बैड नॉट बैड। एंड यो ब्राइट कमोडिटीज एक्सपेक्ट कर रहा था, ब्राइट कमोडिटीज के साथ आया भाई। और दूसरा भी देखो, ये भी ब्राइट कमोडिटीज ओरिजिनल है भाई। दोनों माल एक नंबर, कोई दिक्कत नहीं आ रही मुझे। लेट्स सी, देख लो। और अब का लेटेस्ट माल है, नीचे एक्सपायरी वायरी है, सब कुछ है मेरे भाई, देख सकते हो भाई। लेटेस्ट माल मिला, 2020 की एक्सपायरी है, वो दिक्कत नहीं है, माल एक नंबर मिल रहा है। और बेस्ट पार्ट आपको कोई बताएगा नहीं, तो पता इसके हर एक डिब्बे पे ना यूनिक नंबर होता है। जैसे इस पे 1 नंबर लिखा हुआ है और इसका दूसरे डिब्बे पे 2 नंबर लिखा होगा। अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ नंबर लिखा हुआ है। और बाकी दोनों एक ही लॉट नंबर के हैं, 061 712। हाँ, दोनों एक ही लॉट नंबर के, दोनों एक्सपायरी डेट सेम है। उसके अलावा बता दूँ यार क्या क्या चीज़ देखनी होती है अल्टीमेट न्यूट्रिशन में। अल्टीमेट न्यूट्रिशन जो भी ओरिजिनल प्रोटीन होगा ना, उसका जो ढक्कन होगा, ढक्कन में इस तरह की कटिंग बनी होती है। अगर ये नहीं, अगर प्लेन आपका ढक्कन है, ग्रिप के लिए नहीं है, ग्रिपिंग सिस्टम नहीं, समझ लो आपका माल ओरिजिनल नहीं है। उसके अलावा जो स्पेलिंग, सबसे घटिया स्पेलिंग जो लिखी होती है वो CREAAM लिखी होती है, जो डुप्लीकेट माल होता है। लेकिन ओरिजिनल CREME लिखी होगी। लास्ट में आके अल्टीमेट न्यूट्रिशन की लाइन होगी, जो आप देख सकते हैं इजीली। और हमारे CREME लिखी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है भाई हमें तो। ऊपर से ये 2, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन 2 लिखी हुई है, 2 ही लिखी होनी चाहिए। जो आपका डुप्लीकेट माल होता है उसमें 3 डिस्क्रिप्शन लिखी होती है, 1 2 और यहाँ पर भी एक डिस्क्रिप्शन लिखी होगी। जो एडिट डिस्क्रिप्शन हमारे इंडियंस ऑलरेडी ऐड करते हैं अपने माल को हवाबाजी करने के लिए, ठीक है। बाकी तो माल प्योर ओरिजिनल मिल गया। ब्राइट कमोडिटीज़ का एक्सपेक्ट कर रहा था, वही मिला है। और इम्पोर्ट कब किया इन्होंने, 2018 इम्पोर्ट किया, मतलब 2 महीने पहले। स्क्रैच कोड भी मिला है हमें, वो स्क्रैच चेक कर लेंगे हम ब्राइट कमोडिटीज़ पे स्क्रैच करके। ये हमारा स्क्रैच कोड। उसके अलावा खोलते हैं दोनों को, देखा अंदर सील है कि नहीं। सील चेक करते हैं भाई। एंड सील पे लिखा होना सील्ड फॉर योर प्रोटेक्शन। खोल दोनों को खोलेंगे अभी। लिखा है, हाँ बिल्कुल सील्ड फॉर प्रोटेक्शन, ओरिजिनल माल है। इसमें हमेशा चेक करना कि 5 1 2 3 4 5 ये 5 होल जरूर होंगे अगर ओरिजिनल माल होगा तो। और ये आपकी सील जरूर मिलेगी आपको, सील्ड फॉर योर प्रोटेक्शन। इसको भी खोलो, इसमें चेक करो भाई सील्ड फॉर योर प्रोटेक्शन है कि नहीं। Amazon ओरिजिनल माल देता है भाई, ब्लाइंड यू कैन गो फॉर इट, पीपल जस्ट मेकिंग की ओरिजिनल माल नहीं मिलता। इस पर 5 सेल है, 1 2 3 4 5, तो 5 सील्ड फॉर प्रोटेक्शन है भाई, कोई दिक्कत नहीं। माल प्योर ओरिजिनल मिला है आपको। मैं बस कहूँगा पैकेजिंग Amazon इस बार सही दी है, कोई दिक्कत नहीं। और माल भी हमारा अच्छा लग रहा है, दिखने में सेक्सी माल है भाई, और ओरिजिनल माल मिला है। पहली बात तो खुशी वाली बात यह है कि ओरिजिनल माल मिल रहा था, तो उसकी खुशी हुई है कि दोनों भाई का 2 हमने डिब्बे मंगाए और दोनों ओरिजिनल आया है। तो आप ब्लाइंडली Amazon से ले सकते हैं और माल आपको ओरिजिनल ही मिल रहा है, इम्पोर्टर की सील के साथ। कोई दिक्कत होगी, मैंने अपना अल्टीमेट का जो क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट था वो मैंने अल्टीमेट न्यूट्रिशन पे चेक किया, तो उन्होंने साफ कह दिया आपका माल ऑथेंटिक है और आपका इम्पोर्टर बिल्कुल सही है, ब्राइट कमोडिटीज़। तो मतलब ये माल भी दोबारा चेक करूँगा तो मुझे वही जवाब मिलने वाला है। आई एम वेरी मच हैप्पी। बाकी जो कुछ भी होगा मैं डिस्क्रिप्शन में डाल ही दूँगा, यू कैन ब्लाइंडली गो फॉर इट। ये 5 चीज़ चेक करनी है, ढक्कन चेक करना है। ढक्कन में भी 5 डिब्बे छेद बने होंगे, 1 2 3 4 5 पॉइंट बने होते हैं इसके ढक्कन पे भी। उसके अलावा ये चेक करना होता है, इम्पोर्टर सील वो भी दिख गई। नीचे अल्टीमेट न्यूट्रिशन की एक लाइन। और हमें चेक करना CREM मत लेना स्पेलिंग भाई, CREME होती है इसकी स्पेलिंग, ठीक है। बाकी तो सब कुछ ओरिजिनल, बिल्कुल वेरी मच हैप्पी। नीचे से भी दिखा देता हूँ आपको, ये हमारा इम्पोर्टर का वो कब मैन्युफैक्चर हुआ, कब एक्सपायर होगा, लॉट नंबर के साथ है। तो कोई दिक्कत नहीं, सब माल ओरिजिनल एक नंबर मिला और बहुत खुशी। तो बाकी टेस्ट वेस्ट करके बता देंगे हम, तो खोलेंगे किस तरह टेस्ट वेस्ट है। वैसे टेस्ट एक नंबर, चॉकलेट क्रीम है यार, वैसे मज़ा आता है इसको पीने में।
चलो थैंक्स अ लॉट, एंजॉय एंड बाय बाय।